Hello dear students, welcome back to my YouTube channel. Today I will discuss about the methods for calculation of standard deviation for continuous series of grouped data. As you have done in the case of ungrouped data and discrete series, the calculation of continuous series, that is also a simpler calculation. The only difference between is that in continuous series, you know, class interval is given 0 to 10, 10 to 20 and so on. And you have to take out the mid values of class interval and then the whole series will be converted in the form of discrete series. And then you can do the calculation in same manner as you learned in the case of discrete series. The standard deviation for continuous series can be calculated by two methods. The first one is direct method and the second one is the shortcut method. Now here we will understand how to calculate the standard deviation for continuous series of group data by the direct method with the help of this question. Now the question is, calculate the standard deviation for the following data by direct method. To solve this question, first of all we have to draw a table having 7 columns. Now in first column we will write the class interval, and we note the class interval into this column. In next column we will write the caption x. X means mid value. We will find the mid value. अब हम मिड वैल्यू को कैसे कैलकुलेट करते हैं? जैसे मैंने पिछले केस में बताया था, क्लास इंटरवल की जो क्लास बाउंड्रीज होती हैं, दोनों क्लास बाउंड्रीज को हम ऐड कर देते हैं और उसको 2 से डिवाइड कर लेते हैं. तो हियर 0 प्लस 10, 10 डिवाइडेड बाय 2 विल बी 5. सिमिलरली 10 प्लस 20, 30 डिवाइडेड बाय 2 विल बी 15 एंड सो ऑन. वी विल कैलकुलेट द मिड वैल्यू फॉर ईच द गिवन क्लास इंटरवल. नाउ इन थर्ड कॉलम वी विल राइट the frequency corresponding to its class interval into this column, 10, 3, 2, 1 and 4. At the last we'll add these frequencies to get sigma f. Now here the sigma f equal to 20. Now, in next column we'll write the caption fx, because we need the fx for the calculation of mean. Now fx को कैसे calculate करेंगे? Mid value को उसकी corresponding frequency के साथ multiply करेंगे. यहाँ पर हो जाएगा 5 into 10, 50. In next column 15 into 3, 45. And likewise we will calculate the fx for each values. तो इस तरह से हम fx को calculate कर लेंगे. And finally we will sum all these values to get sigma fx. Now here the summation of all these values will be 360. Now in next step we will calculate the mean. Here the mean x bar equal to sigma fx upon sigma f. Now here in the question we have the sigma fx is 360 and the sigma f is 20. Now we will put these two values into the formula to get the mean. Now here sigma fx 360 divided by 20. Now we'll solve this question to get the mean. Now here by solving this we'll get 18. Thus the mean x bar equal to 18. अब हम mean को calculate करने के बाद deviation को calculate करेंगे. Now in next column we'll write x माइनस x बार इक्वल टू डी. डी का मतलब है डेविएशन. तो डेविएशन को हम कैसे कैलकुलेट करते हैं? जैसे मैंने पिछले केसेस में बताया था, हमें क्या करना है, x में से जो कैलकुलेटेड मीन है हमारी अभी x बार को माइनस करेंगे, देन विल गेट द डेविएशन. नाउ हियर 5 माइनस 18, देन विल गेट माइनस 13. द नेक्स्ट वन इज 15 माइनस 18, देन विल गेट माइनस. And similarly we will calculate the deviation for each rest values. अब हम next column में
हमें जरूरत है डी स्क्वायर की. नाउ विल राइट द कैप्शन डी स्क्वायर एंड विल कैलकुलेट द डी स्क्वायर. डी स्क्वायर को कैसे कैलकुलेट करना है, हमें जो डी है इसका हमें जस्ट स्क्वायर करना है. वी हैव टू जस्ट स्क्वायर ऑफ दिस टू गेट दी दिस वन. तो अभी क्या करना है, 13 का स्क्वायर कैसे हो जाएगा, 13 इंटू 13 169. नेक्स्ट 3 इंटू 3 9, 7 इंटू 7 49, 17 इंटू 17 289 एंड 27 इंटू 27 729. नाउ एट द लास्ट कॉलम वी विल कैलकुलेट दी एफ डी स्क्वायर. एफ डी स्क्वायर कैसे कैलकुलेट करेंगे, फ्रीक्वेंसी की मल्टीप्लाई करेंगे डी स्क्वायर के साथ. तो हियर द फ्रीक्वेंसी इज 10 एंड द डी स्क्वायर इज 169. नाउ द 10 इंटू 169 इक्वल टू 1690. इन नेक्स्ट कॉलम 3 इंटू 9 27. इन नेक्स्ट 2 इंटू 49 विल गेट 98. नेक्स्ट 1 इंटू 289 विल गेट 289 एंड 4 इंटू 729 देन विल गेट 2916. नाउ वी विल ऐड ऑल दीज वैल्यूज टू गेट सिग्मा एफ डी स्क्वायर. सिग्मा एफ डी स्क्वायर इक्वल टू 5020. नाउ फाइनली वी विल कैलकुलेट द स्टैंडर्ड डेविएशन बाय अप्लाइंग द फॉर्मूला स्टैंडर्ड डेविएशन सिग्मा इक्वल टू अंडर रूट सिग्मा एफ डी स्क्वायर अपॉन सिग्मा एफ. एज पर द टेबल वी हैव द सिग्मा एफ डी स्क्वायर इक्वल टू सिग्मा एफ डी स्क्वायर इक्वल टू 5020 एंड सिग्मा एफ इक्वल टू 20. नाउ वी विल पुट दीज टू वैल्यूज इन टू दिस फॉर्मूला टू गेट द स्टैंडर्ड डेविएशन सिग्मा इक्वल टू अंडर रूट सिग्मा एफ डी 5020 अपॉन 20. नाउ वी विल डिवाइड 5020 बाई 20 देन विल गेट अंडर रूट 251. नाउ वी विल कैलकुलेट द अंडर रूट ऑफ 251 देन विल गेट 15.84. दस द स्टैंडर्ड डेविएशन फॉर द गिवन डेटा विल बी 15.84. नाउ we will see how to calculate the standard deviation for continuous series of group data by the another method, that is shortcut method. Now with the help of this question we will try to understand this. The question is calculate the standard deviation for the following data by shortcut method. To solve this question, first of all we have to draw a table having 7 columns. Now in first column we will write the class interval 20 to 30, 30 to 40, then 40 to 50 and so on. Now in next column we will calculate the mid value. क्योंकि हमेशा देखिए हम जब हमारे पास continuous series का जो data होता है जहां पर class interval दिए रहते हैं तो हम क्या करते हैं इस series को हमें सबसे पहले एक्सक्लूसिव सीरीज में कन्वर्ट करना होता है यानी कि डिस्क्रीट सीरीज में कन्वर्ट करना होता है बाय कैलकुलेटिंग द मिड वैल्यू. तो नाउ हियर वी विल कैलकुलेट द मिड वैल्यू एक्स. तो मिड वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं, जैसे मैंने पिछले केस में भी कहा था जो दोनों क्लास बाउंड्रीज को हम ऐड कर देते हैं देन डिवाइड करते हैं 2 से. तो यहां पर 20 प्लस 30 कितना जाए 50 डिवाइडेड बाय 2 25. नेक्स्ट वन इज 30 प्लस 40 70 डिवाइडेड बाय 2 35 एंड सो ऑन. We will calculate the mid value for each rest class intervals. Now, in next column, we will write the frequencies. यहां से हम frequencies की values को इस column में लिख लेंगे. Then we will add all these values to get the sigma f. Here, the sigma f equal to 500. तो मैं shortcut method में standard deviation को calculate करने के लिए एक चीज ध्यान रखनी है कि यहां पर हमें अभी mean calculate नहीं करना है. हम x में से किसी एक values को मीन एज्यूम कर लेते हैं. तो यहां पर जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर हम मीन को एज्यूम करते हैं तो से फॉर एग्जाम्पल 65 इज द एज्यूम मीन. नाउ हियर वी विल राइट सपोज द एज्यूम्ड मीन ए इक्वल टू
5. Then in next column, we will calculate the D. D means difference or deviation. तो D को कैसे calculate करें? D equal to X minus assume mean A divided by C. C means, now here, the C means the class width. Class width क्या होती है? जो हमारा class interval है, class interval में से हम अपर लिमिट में से, क्लास इंटरवल के अपर लिमिट में से लोअर लिमिट को माइनस कर लेते हैं, यानी कि इनके बीच में कितना डिफरेंस है वो हम कैलकुलेट कर लेते हैं, जिसको हम सी कहते हैं क्लास विड्थ. तो जैसे 30 माइनस 20 कितना हो जाएगा 10, 40 माइनस 30 10. तो हियर द सी इज 10. नाउ विल कैलकुलेट द डी इन दिस कॉलम. कैसे कैलकुलेट करेंगे? नाउ एक्स 25 माइनस एज्यूम इन ए 65 डिवाइडेड बाय क्लास विड्थ सी 10. देन विल गेट द आंसर माइनस 4. लाइकवाइज वील कैलकुलेट फॉर दिस 35, एक्स इज 35 माइनस 65 डिवाइडेड बाई 10, देन वील गेट माइनस 3. एंड सिमिलरली वी विल कैलकुलेट द डी फॉर रेस्ट वैल्यूज इन दिस कॉलम. तो इस तरीके से हम डी को हर एक वैल्यूज के लिए डेविएशन को डी को कैलकुलेट कर लेंगे. नाउ इन नेक्स्ट कॉलम वी हैव टू नीड टू कैलकुलेट दी डी स्क्वायर. अब इस डी के स्क्वायर की जरूरत हमें, यहां पर हम कैलकुलेट करेंगे डी स्क्वायर. नाउ डी स्क्वायर कैसे कैलकुलेट करेंगे? जो हमारा जो डी दिया है, इस डी को जस्ट हम मल्टीप्लाई कर लेंगे सेम वैल्यू से, सेम वैल्यू को, यानी 4 का स्क्वायर हो जाएगा, 4 इंटू 4 कितना हो जाएगा 16, 3 का 9, 2 का 4, 1 का 1, 0 का स्क्वायर 0, 1 का फिर अगेन 1, 2 का 2, 2 जा 4 एंड 3 का 3, 3 जा 9. नाउ इन नेक्स्ट कॉलम वी विल राइट द कैप्शन एफ डी. अब हम यहां पे क्या करेंगे? एफ डी को कैलकुलेट करेंगे, यानी कि फ्रीक्वेंसी की मल्टीप्लाई करेंगे डेविएशन के साथ, देन विल गेट एफ डी. तो हियर 30 इंटू 4 कितना हो जाएगा 100 माइनस 120. इन नेक्स्ट कॉलम 58 इंटू मल्टीप्लाइड बाई माइनस 3, देन विल गेट माइनस 174. एंड सिमिलरली 62 मल्टीप्लाई बाई माइनस 2, देन विल गेट माइनस 124 एंड सो ऑन. तो इस तरह से हम एफ डी को कैलकुलेट कर लेंगे. यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज है, जो साइंस है नेगेटिव और पॉजिटिव के साइंस को हम कंसीडर करते हैं. अब हम इनको नेगेटिव वैल्यूज को, माइनस वैल्यूज को एक साथ ऐड कर लेंगे और पॉजिटिव वैल्यूज को हम एक साथ ऐड कर लेंगे, देन दोनों को हम ऐड करेंगे, देन विल गेट दी एफ डी. नाउ हियर सिग्मा एफ डी इक्वल टू, सिग्मा एफ डी इक्वल टू हो जाएगा, जो माइनस की वैल्यूज है उनको हम ऐड करते हैं, देन विल गेट माइनस 503. उसके साथ फिर ऐड कर लेंगे पॉजिटिव वैल्यूज को, और ये पॉजिटिव वैल्यूज का टोटल हमारे पास आएगा 7114 और 78 का 262. नाउ बाय सॉल्विंग दिस विल गेट माइनस 241. इन लास्ट कॉलम ऑफ द टेबल वी विल कैलकुलेट द एफ डी स्क्वायर. एफ डी स्क्वायर को कैसे कैलकुलेट करना हमें? फ्रीक्वेंसी की मल्टीप्लाई करनी है डी स्क्वायर के साथ, देन विल गेट एफ डी स्क्वायर. तो हियर 30 इंटू 16 इट विल बी 480. इन नेक्स्ट कॉलम 58 इंटू 9 विल गेट 522. एंड सिमिलरली वी विल कैलकुलेट द एफ डी फॉर रेस्ट वैल्यूज. तो इस तरीके से हम एफ डी स्क्वायर को हर एक वैल्यू के लिए कैलकुलेट कर लेंगे. फाइनली वी विल सम ऑल दीज वैल्यूज टू गेट सिग्मा एफ डी स्क्वायर. नाउ बाय समीशन ऑफ दीज वैल्यूज विल गेट 1867. नाउ फाइनली वी विल कैलकुलेट द स्टैंडर्ड डेविएशन बाय अप्लाइंग द फॉर्मूला स्टैंडर्ड डेविएशन सिग्मा इक्वल टू अंडर रूट सिग्मा एफ डी स्क्वायर अपॉन सिग्मा एफ माइनस होल स्क्वायर ऑफ सिग्मा एफ डी अपॉन सिग्मा एफ इंटू सी. एज पर द टेबल वी हैव द सिग्मा एफ इज 500, सिग्मा एफ डी इज माइनस 241 एंड सिग्मा एफ डी स्क्वायर इक्वल टू
1867, and C is the class width, that is 10. Now we will put these values into this formula to get the standard deviation. Now sigma equal to under root sigma of d square is 1867 upon sigma f is 500 minus whole square of sigma f d. Sigma f d is minus 241 upon sigma f 500 whole square into c. C is 10. Now we'll further simplify this and we'll get under root 1867 को 500 से डिवाइड करेंगे, then we'll get 3.734, and here we'll divide minus 241 by 500, then we'll get minus 0.482 square into 10, and in next step under root 3.734 माइनस इसका स्क्वायर कर लेंगे और ब्रैकेट को ओपन कर लेंगे, देन वी विल गेट माइनस 0.232 इनटू 10, एंड नेक्स्ट अंडर रूट 3.734 में से इसको माइनस कर लेंगे, देन वी विल गेट 3.502 इनटू 10. Now we will calculate the under root of 3.502. Then we will get uska under root calculate karke 1.871 multiply by 10. And finally we will get 18.71. Thus the standard deviation for the given data will be 18.71. This is all about the calculation of standard deviation for continuous series by direct method and shortcut methods. Thanks for watching this video and subscribe the channel for new updates.